आज तो अपने दोनों ट्रैक्टर बल्लम और सेरा को हवा में उछाल दिया। राम राम भाई सारिया ने। तो फाइनली आज अपने इंस्टाग्राम पर 10,000 फॉलोअर्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो आज हम अपने बल्लम 855 को लेकर जा रहे हैं फोटोशूट पर और हमें कुछ वीडियोस भी शूट करनी है। तो हम अपने बल्लम को लेकर आ जाते हैं ट्रैक पर और इतने में अपना भाई मिस्टर बन्ना भी आ जाता है किंग सेरा को लेकर। तो हम सबसे पहले अपने बल्लम को आगे से उठाने की सोचते हैं। दोनों ट्रैक्टर में टोचन डालने के बाद बल्लम की लिफ्ट उठा देते हैं ताकि अपना बल्लम आगे से उठ सके। तो अपना बल्लम आगे से पूरा उठ जाता है और हम फोटोशूट और वीडियोस बनाने लग जाते हैं। और हाँ, ये कोई स्टंट नहीं है और ये हम पूरी सेफ्टी के साथ टोचन डाल कर रहे हैं। अपने बल्लम की वीडियो शूट करने के बाद अब हम किंग सेरा को उठाने लग जाते हैं और दोनों की वीडियो शूट करने के बाद हम बल्लम को लेकर घर आ जाते हैं। वैसे आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती है कमेंट करके जरूर बताएं।